میری پیدائش جگادری کی ہے جو ابھی ہریانے میں ہے اور میرے فادر سردار پرتپال سنگھ تھے وہ پاکستان سے پیدائش تھی ان کی پاکستان سے ہم لوگ ادھر آئے تھے اور یہاں آ کر شاہ آباد میں رکے تھے اس کے بعد وہاں سے مینپوری ضلع پڑتا ہے ملائم سنگھ جی کا ایریے کا وہاں پر جا کے ہمارے فادر رکے اور وہاں سے پھر یہاں شاہدرہ میں آ کے ہم لوگ رکے یہاں سے جب سے یہیں پر رہ رہے ہیں سن 59 سے ہم لوگ یہاں رہ رہے ہیں ہم دو بھائی ہیں اور ایک ہماری بہن ہے بہن جو کہ یہاں سے نگم پارشد ہے اور بھائی جو اپنا راجنیتی پہ ہے پڑھائی بھی میں نے یہیں شاہدرہ سے کی ہے اور جہاں تک بچپن کا سوال ہے ہم لوگ پہلے کے زمانے کے کھیلے ہوئے ہیں وہاں کبڈی کھیلی جاتی تھی وہاں گلی ڈنڈا کھیلا جاتا تھا پتنگ اڑائی جاتی تھی سو پہلے جو گیمز ہوتی تھی وہ والے گیمز جو فیلڈ گیم ہوتے تھے پارک کے اندر یا گراؤنڈ کے اندر وہ والے کھیل کھیلے جاتے تھے آج کل کی طرح یہ میڈیا نہیں تھا اور نہ ہی یہ موبائل اور کمپیوٹر سے جس پر بچے بیٹھے رہتے ہیں سارا دن سو وہ پہلے والا بچپن تھا ہمارا اور میں خود کبڈی کا تقریباً 6-7 سال چیمپئن بن کے میں نے کبڈی جیتی ہے دشمیش پبلک اسکول جو ہے یہ یہاں پر پہلے سے ہی چلتا تھا اور کسی اور نے کھولا تھا یہاں اس کو لیکن 84 کے جب رائٹس ہوئے ہیں تو یہ اسکول ڈسٹرب ہو گیا اس اسکول کے اندر جہاں 1000 بچہ پڑھتا تھا وہاں 100-125-60 بچے رہ گئے تو وہ اسکول بند کرنے کے کگار پر آ گیا تو ہمارے گردوارا شری گرو سنگھ سبھا وویک وہار میں آ کر انہوں نے کہا کہ آپ اس اسکول کو ٹیک اوور کر لیں اگر آپ لے سکتے ہیں تو اس کو چلا سکتے ہیں تو لے لیجئے تو ہم لوگوں نے اپنی میٹنگ میں یہ ڈیسائیڈ کیا کہ دشمیش پبلک اسکول جو ہے اس کو ہم ٹیک اوور کر کے چلانے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ 84 رائٹس کے اندر اس کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا تھا تو اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے ہم لوگوں نے دشمیش ایجوکیشن سوسائٹی بنائی سوسائٹی بنانے کے بعد ہم نے دشمیش پبلک اسکول کو کھولا اور آج یہ ہمارے یہاں پر 3 اسکول ہیں اس نام سے جو ایک نور وہار میں ہے وسندرا انکلیو ایک یہاں وویک وہار میں ایک شالیمار گارڈن صاحب آباد میں اور آج اس میں تینوں اسکولوں میں کافی بچے ہیں اور میں سمجھتا ہوں اس کی وشیشتاؤں کو دیکھتے ہوئے ہی پیرنٹس نے ہمارا ساتھ دیا اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارے پاس جو فیس ہے وہ سارے اسکولوں سے بہت کم ہے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ کم پیسے میں ایجوکیشن دے سکیں اور وہ بچے جو کہیں پبلک اسکول میں نہیں جا پاتے وہ یہاں آتے ہیں اور کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے کوئی حادثہ ہو جائے اور پیرنٹس بھگوان نہ کرے کوئی بات ہو جاتی ہے تو وہ بچے ہمارے پاس فری بھی پڑھتے ہیں تو ایسے بہت سے بچے ہمارے پاس ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو کہیں پیسے کی طرف سے پڑھائی چھوڑنی نہ پڑے اور یہی وجہ ہے آج ہمارے وہ ایشور نے ہمارا ساتھ دیا اور ایشور کی سہایتا سے آج ہم کیونکہ ہم خود ایشور کو بہت ماننے والے ہیں ایشور کی سہایتا سے آج ہمارے 3 اسکول پنپ رہے ہیں اور ہماری کوشش ہے کہ ہم 5 اسکول اس کو ضرور بنائیں گے میرا بزنس اسکول کا نہیں ہے میں یہاں پر سیوا کرنے کے لیے آیا ہوں اور میرے کو یہاں پر دشمیش ایجوکیشن سوسائٹی نے چیئرمین چنا ہوا ہے اور یہاں کے لوگوں نے ممبرس نے اس چیئرمین کے روپ میں میں سیوا کر رہا ہوں بیسیکلی میں یہاں ٹرانسپورٹ کا بزنس کرتا ہوں اور میرا اپنا گھر کے دال روٹی اسی سے چلتی ہے 1995 کے اندر میں نے دلی سکھ گرودوارا مینجمنٹ کمیٹی کا الیکشن لڑا اور ایشور نے مجھے وہاں جتا کر بھیجا اور اس کے بعد سے آج تک 4 الیکشن میں لڑ چکا ہوں اور چاروں ہی الیکشن ایشور نے مجھے یہاں پر اچھی طریقے سے ون کرایا ہے اس کو تو میں نے یہ کوشش کی ہے کہ میں سکھ راجنیتی میں ہوں اور سکھ راجنیتی کے اندر الیکشن لڑ رہا ہوں اور یہاں سے میں جو یہاں کی سنگت ہے مجھے جتا بھی رہی آلریڈی جب تک وہ مجھے سیوا دیتے ہیں میں سکھ راجنیتی میں ہی رہوں میری کوشش یہی ہے ہابی تک جہاں تک سوال ہے مجھے گانے کا شوق ہے اور میں محمد رفیع صاحب کو بہت پسند کرتا ہوں اور رفیع صاحب کے سانگ میں ہمیشہ سنتا رہتا ہوں اور جہاں مجھے موقع ملتا ہے اگر کوئی گانے کے لیے تو میں اس کو گنگنا بھی لیتا ہوں تیرے آنے کی آس ہے دوست شام پھر کیوں اداس ہے دوست مہکی مہکی فضا یہ کہتی ہے تو کہیں آس پاس ہے دوست تو کہیں آس پاس ہے دوست سوشل لائف جہاں تک سوال ہے میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ شادی بیاہ کے اندر آدمی ایک دوسرے کو شریک ہوتا ہے
और जो जिसकी मदद हो सकती है वो उस तरीके से कर सकता है। और कई बार ऐसा होता है कि किसी के ऊपर यहाँ हिंदुस्तान के अंदर कई बार ऐसे महसूस होता है कि मुकदमा झूठा बन गया है, इसके ऊपर होना नहीं चाहिए था। तो आजकल मुकदमे लड़ने के लिए काफ़ी कुछ ज़रूरत होती है, तो उसके साथ जहाँ तक हो सकता है वकील का करके ये जो हम कर सकते हैं तो इस तरह के सोशल लाइफ कर सकते हैं। और किसी बच्चे के वो अगर गेम्स के लिए महसूस होता है कि हमारे पास गेम्स के साधन नहीं हैं, बैट्स लेने हैं या हॉकी लेनी है, तो उसके लिए हम लोग तैयार रहते हैं हमेशा। और किसी के लिए अगर कहीं ब्लड वगैरह की ज़रूरत है तो वहाँ कोशिश करके किसी ना किसी से इंतजाम करवा के ब्लड वगैरह के इंतजाम करवाने की कोशिश करते हैं। सुबह सर मैं 5 बजे उठता हूँ और नहाने धोने के बाद जो थोड़ा बहुत पाठ पूजा करना होता है वो करने के बाद तैयार होकर ब्रेकफास्ट लेकर गुरुद्वारा चांदनी चौक शीशगंज साहब चला जाता हूँ और शीशगंज साहब से 9 बजे यहाँ आकर 2 घंटे के लिए स्कूल में 11 बजे तक स्कूल में बैठता हूँ। उसके बाद मैं अपने काम में जाके अपने काम के रुझान ले लेता हूँ। मेरे दोस्त हमेशा मेरे साथ खड़े रहे, मेरे ऊपर बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स आई हैं और अभी पीछे प्रॉब्लम आप लोग सब शायद जानते भी हैं लोग यहाँ के कि मेरे बेटे की डेथ हो गई थी। एक ही बेटा था मेरा और उसके डेथ के बाद मैं बिल्कुल अकेला महसूस करने लगा और अपने आप को मैंने अपने घर की चार दीवारियाँ बंद कर लिया। लेकिन मेरे दोस्तों ने मुझे घर से निकाला और निकाल के जगह जगह ले कर खुद ही जाने लगे। उनके पास टाइम नहीं था फिर भी वो टाइम निकाल के मेरे साथ जाने लगे, शादी ब्याह में मुझे ज़बरदस्ती ले जाने लगे। और आहिस्ता आहिस्ता मुझे दोबारा उन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर हर जगह और स्कूल के अंदर भी दोबारा उन्होंने मुझे यहाँ पर ला के खड़ा कर दिया। मैं उन दोस्तों का बहुत आभारी हूँ। मैं परमात्मा के ऊपर बहुत विश्वास रखता हूँ और ये सोचता हूँ कि उसकी शायद उम्र ही इतनी थी और उन्होंने जितनी उम्र भेजी थी उतनी उम्र उसने भोग ली है। अब जितनी उम्र मेरी है मुझे भोग के जानी है और उसके 2 बच्चे हैं छोटे छोटे, उस समय एक लड़की 1.25 साल की थी। तो मुझे ये लगा कि अगर मैं बीमार पड़ जाता हूँ या मुझे कुछ हो जाता है तो इन बच्चों का क्या होगा। तो वो सब देखते हुए मैं दोबारा अपने फिर फील्ड में आ गया और ईश्वर ने इसके अंदर मेरा पूरा साथ दिया। जहाँ तक बच्चे का सवाल है उसको तो ना मैं भूल पाता हूँ और ना कोई भूल सकता है अपने बच्चे को, और उसको याद करते हुए भी मैं अपने बच्चों की सेवा करता हूँ, उसके बच्चों की सेवा करता हूँ कि मैं उनका फ़र्ज निभा रहा हूँ जो फ़र्ज मेरे लिए छोड़ के गया है, जो ईश्वर ने मुझे दोबारा कार्य दिया है। क्योंकि मेरी हालत वो हो गई जो एक आदमी ग्रेजुएशन कर ले और उसके बाद फिर उसको नर्सरी में एडमिशन मिल जाए, तो मेरे साथ यही हुआ। मैं सब कुछ कर लिया, सारे बच्चे ब्याली है, दोबारा से फिर मैं 1.25 साल के बच्चे को लेके दोबारा फिर उनको स्टैंड करने में लगा। तो मुझे ये लगा कि ईश्वर को यही मंजूर है, तो मैं दोबारा से फिर इसमें जुट गया। मेरा सबसे ज़्यादा मन खुश होता है जब मैं चांदनी चौक शीशगंज गुरुद्वारे जाता हूँ और वहाँ बैठ कर कीर्तन सुनता हूँ या कथा सुनता हूँ, तो उसे मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया के सारे सुख यहीं पर हैं, यहीं पर बैठ के ही मुझे सब कुछ मिलेगा। तो या फिर मुझे किसी की मदद करने में बहुत बहुत ज़्यादा सुख मिलता है। मेरा अपना और कोई मुझे हॉबी नहीं, कोई ऐब नहीं, कुछ नहीं। बस मुझे सबसे ज़्यादा ये लगता है कि कोई मेरे पास मदद मांगने आया है ये मुझसे खाली ना चला जाए, उस वजह से वो किसी की मदद करते हुए मुझे बहुत खुशी महसूस होती है। जे तू बेलिया तन मन दे नाल सेवा करदा जाएगा, सतनाम वाहेगुरु करदा पौ सागर चों तरदा जाएगा, सतनाम वाहेगुरु सतनाम वाहेगुरु। बहुत आगे नहीं पाता, ये महसूस करता हूँ कि कुछ भी नहीं कर पाया अभी मैं, जितना कुछ करना चाहता था वहाँ तक पहुँचना तो दूर, अभी आधे रास्ते में भी नहीं पहुँचा। तो जो मैं करना चाहता था, जो मुझे करना चाहिए था, जो करने की मुझ में क्षमता थी, मैं नहीं कर पाया। एफर्ट सारे कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, और जब महसूस होता है कि नहीं हो पा रहा तो सोचता हूँ शायद ईश्वर की यही मर्जी है, वो अभी मौका नहीं है, समय आएगा तो वो करवाएगा। जहाँ तक सवाल है एजुकेशन में ही, हमारे 3 स्कूल हैं यहाँ, अभी तीसरा बना है। हम कितनी मर्जी सेवा करना चाहें 2 स्कूल के अंदर 3 स्कूल के अंदर सेवा नहीं कर सकते। जो इसके लिए आपको पूरी दिल्ली के अंदर स्कूल चाहिए, पूरी दिल्ली के अंदर हॉस्पिटल्स चाहिए, पूरी दिल्ली के अंदर बीमारों के लिए डॉक्टर्स चाहिए, तो वो जो चाहते हैं हम लोग, तो अभी तो हम एक हॉस्पिटल भी नहीं खोल पाए। हमारी कोशिश ये है कि हम इसके बाद छोटा सा हॉस्पिटल भी खोलें। मैंने सिर्फ गुरुओं की वाणी पढ़ी है और उन्हीं से ही प्रेरणा ली है, या मेरे अपने पिता जिनको मैंने देखा है, वो हमेशा मदद करते थे मरीजों की, अनाथों की और ऐसे बच्चों की जिनकी शादी में कोई दिक्कत होती थी,
तो उनको देख के मुझे महसूस हुआ है वही मेरे प्रेरणा स्रोत हैं, या फिर गुरु महाराज जिनसे जिनके पास जाता हूँ, जहाँ आगे बैठता हूँ, उनकी वाणी सुनता हूँ, उनकी कथा सुनता हूँ, तो वहाँ से मुझे महसूस होता है कि ये काम मेरे में भी आना चाहिए। जब इंसान कहीं गुरुद्वारा मंदिर की धार्मिक जगह पर जाता है तो उसको ये फील होता है कि सेवा की भावना हमारे अंदर जो आनी चाहिए, और सबसे अच्छी उत्तम सेवा जो है मानव सेवा है। और मानव की सेवा जो आप कर सकते हैं, किसी रोगी की सेवा कर सकते हैं, और सबसे ज़्यादा अगर सेवा आप करते हैं तो किसी बच्चे को, किसी ऐसे बच्चे को जिसके पास शिक्षा ना लेने के लिए दिक्कत हो रही हो, शिक्षा लेने के लिए दिक्कत हो रही हो, आप उसकी मदद करते हैं, तो स्कूल में बैठ कर मैं समझता हूँ वो सबसे ज़्यादा सेवा का भाव उत्पन्न हो सकता है और सबसे ज़्यादा सेवा हम कर सकते हैं। और जहाँ तक मेरे पिता का सवाल है, मैं समझता हूँ उनकी बहुत पहले डेथ हो गई थी, लेकिन जहाँ उनको मैंने जब भी देखा है वो गुरुद्वारों से लिंक रखते थे और कोशिश करते थे, किसी की बहू बेटी या किसी के घर में कोई लड़की की शादी है तो वो जाके खुद मुट्ठी में पैसे भर के, जो भी उस समय होता था, आजकल तो पैसे का बहुत बड़ा युग हो गया है, उस समय जो है 1,000-2,000 रुपये भी बहुत होता था, वो मुट्ठी में डाल के उनको पकड़ाते थे और ये भी कह के आते थे कि मैं आपके घर आया था, या किसी को बताना मत। तो मैं समझता हूँ वो जो चीज़ें मैं उनके साथ जाता था, वहाँ से देख के मुझे ये बातें मिली, और आज ईश्वर की कृपा, वही कृपा मुझ पर भी है। देखिए, बच्चे जो हमारे पास पढ़ते हैं तो हमारी कोशिश उनके लिए यही होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे बच्चे निकलें, और जहाँ हमारे स्कूल के, हमारे विद्यालय के बच्चे होते हैं वहाँ वो हमारे बच्चे बन जाते हैं। वो जैसे किसी माँ बाप के एक या दो बच्चे होते हैं, तो हमारे स्कूल में अगर 1,000 बच्चा पढ़ रहा है तो 1,000 बच्चा वो मेरा अपना होता है। मुझे ये फील होता है कि इसमें से एक भी बच्चा कोई गोल्ड मेडल लेके आ रहा है, एक भी बच्चा कोई कहीं से फर्स्ट आ रहा है, सेकंड आ रहा है, तो मेरा अपना बच्चा आ रहा है। और उसी तरीके से, उसी हर्षोल्लास से हम उसके साथ उस जश्न को मनाते हैं। तो वो जो बच्चों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि वो जितनी अच्छी जगह जाएंगे, कोई IAS कर जाएगा, कोई PCS कर जाएगा, या कोई और कहीं आगे जाएगा, मंत्री भी बनेगा, संतरी मंत्री जो बनेगा वो हमारा ही नाम रोशन करेगा, तो हमारे स्कूल का, अपने स्कूल का नाम रोशन करेगा, हमारा अपने आप हो जाएगा। जितनी हो सके मानव सेवा कीजिए। ईश्वर का दिया हुआ ये शरीर है, और ईश्वर के दिए हुए दूसरे शरीर की सेवा कीजिए, चाहे किसी रूप में कीजिए, एजुकेशन में कीजिए, हॉस्पिटल्स में कीजिए, ब्लड दे के कीजिए, खाना दे के कीजिए, मानव की सेवा कीजिए। मानव सेवा उत्तम सेवा।